तो वेल एवरीबॉडी, योर बॉय एचडी इज हियर और आज हम लोग खेलने वाले हैं मास्क। मैं आज फेस कैम नहीं कर रहा क्योंकि वन डे फेस कैम एंड वन डे हाउ टू ऑफ अ म्यूजिक। ओके गाइस, हम लोग मास्क गन खेल रहे हैं। शायद ये हो जाए या फिर ना हो पाए। ओके, इट्स नॉट वर्किंग, आई थिंक सो। गाइस इज नॉट वर्किंग, तो हम लोग अब इसमें खेलने वाले हैं। निकल जा रे। ओके चलो चलते हैं। ओ शिट भागो यार, मैं बहुत ज़्यादा नूब हूँ इसमें। वो मैंने एक स्नाइपर ख़रीदी थी जो यूज़ आती नहीं करनी, पता नहीं कैसे करते। इसमें गन को इसमें एकदम ऐसे लगा तो ये एकदम फटती है। भागो। क्या एक गोली में? बहुत स्नाइपर मेरी वाली है। अब वो बम फेंकेगा यार। यस भाई, वो एक गोली में मारता है, मेरी एक गोली भी नहीं लगती। एक तो मेरा यहाँ पर गोली का निशान भी बना हुआ नहीं आ रहा ना। ओए पड़ा शायद ये, फिर मैं तो तुक्के लगा रहा हूँ बस। बम आ चुका है गाइस, भागो यहाँ से, मैं बचाऊं। भाई तुझे क्या हो गया? तेरा हाथ भी कहाँ है, तेरे पैर भी कहाँ है? समझ अब नहीं बचाऊंगा मैं। मुझे शॉटगन भी खरीदनी है बट मेरे पास पैसे नहीं है। Noob. Practice it, shot. Triple kill. Finally guys, triple kill. यहाँ नहीं जा सकते हम। तेरी अच्छी तैसी। अरे यार क्या खतरनाक गेम है वो, हमारे इलाके में। अब मैं जाऊंगा मारूंगा। हेलो गाइस, स्नाइपर ले लो, फिर से तुक्के लगाएंगे। ओह शिट, कैसे? हाउ? Wait a minute. बेचारी के कहाँ लग गई? ओए अब लगी थी उसकी जरा से। अच्छा उसकी आधी हेल्थ गई है आधी से ज्यादा। Monkey man is here, guys. क्या उसकी? मैंने मारा उसको वो मर ही नहीं रहा। मेरे में याद कि देखो गाइस, ये देखो आप लोग। अरे यार डिफीट हो गया। गाइस हम कोरोना से जीत चुके हैं फाइनली। मास्क गन में हम लोग आज फेस कैम नहीं है क्योंकि वन डे फेस कैम एंड वन डे विदाउट फेस एंड ग्रीन स्क्रीन ऑब्वियसली। आई डोंट लाइक दिस। आज फिर से हम लोग 3 राउंड खेलेंगे जो हम पहले खेलते हैं। मास्क गन पार्ट 2।
ओके गाइस, न्यू मैप। हाँ भाई, जब भी मुझे फ्री टाइम मिलता है मैं मास्क गन ही खेलता हूँ। डेविल गेमिंग ब्रो ने कहा था। ओ किल चोर, ये वाली गन ले लो, अच्छी लगेगी। देखो गाइस, वो रहा बंदा। इतने बंदा नहीं, ये कैसे उल्टी से कर रहा है। भगो भगो यार, कोई भी नहीं है क्या गेम में? हेलो गाइस, कोई है? मैं यहाँ का राजा फाइनली। कुछ चक्कर से आ रहे हैं, पर बेचारा नीचे ही गिर गया। मेरे पास भी है। लो एमो है इसके अंदर, मेरे पास दूसरी वाली है। अरे यहाँ का राजा हूँ क्या मैं? ऊश ऊश, पड़ी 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 पड़ी। ये ट्रिपल किल फाइनली। उसने मुझे मारा, मैंने उसको मारा, हिसाब बराबर भाई। मुझे स्नाइपर में मजा आ रहा है, पता नहीं क्यों। ये बॉय से गाइस, हम लोग मर चुके हैं फाइनली। इच्छो बॉय एच डी है भाई, यहीं पर ये सब लंका। चलो चलो चलते हैं, अपने स्नाइपर से मारेंगे। गाइस देखो, ये जैसे निशाना आ रहा है ना, मुझे ऐसे स्नाइपर में चाहिए। वो हो गया नहीं आया, ट्रायल वर्जन था वो। चल चल, मार मार मार। शिट यार, ये क्या मतलब है? मेरी जीभ ऐसी ललचाए। भगवान से कोई है? ये बॉय, अरे नहीं नहीं, ज्यादा गन पर। ओह शिट, ओह शिट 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 शिट। मेरी जीभ ऐसी ललचाए। चलो, यहाँ पर लोग हैं। तेज हट यार, मैसेजेस। मेरी जीभ ऐसी ललचाई। हेलो मैडम, हाउ आर यू? सब लोग कहाँ चल जा चुके हैं? कहीं से आवाज़ भी नहीं आ रही। ओह हेलो, हट। पीछे वाले ने मार दिया, हट। गाइस, मैं ब्रिज पे घूमूंगा खाली। उसी पड़ी बिल्कुल सही टाइम पे पड़ती है जब भी मैं नीचे गिरता हूँ। फालतू कोई गोलियाँ चलाते हुए डेविल गेमिंग ब्रो नहीं, एचडी गेमिंग। राउंड एंडिंग और हम जीतते हुए, बट से हेडशॉट।
3rd नंबर पे है। ओह बॉक्स। तो यहाँ पर एक और बॉक्स है हमारे लोगों के पास। ओपनिंग कर ली इसकी और अब चलते हैं हम एक और गेम में। चलो गाइस चलते हैं। ये तो पुराना वाला मैप है, अगर आप लोगों को याद हो तो ये क्लिप देखो आप। थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा है इस ग्रीन स्क्रीन के बाद। ये ग्रीन स्क्रीन बस हुआ ये अगर थोड़ा थोड़ा चले, मैं ज़्यादा हिल नहीं रहा। अरे यार मर गया गाइस, एक बीच में कॉल आ गई थी उसकी वजह से रिकॉर्डिंग ऑफ थी, तो इसकी वजह से सॉरी। हाँ हाँ आप ये क्लिप देखिए वाली, कैसी लगी आपको? वही वाली जगह है ये। यहाँ स्नाइपर यूज़ करके देखते हैं। फर्स्ट जगह पर हम लोग स्नाइप यूज़ करने वाले हैं। यहाँ कोई तो स्पॉन नहीं है। अरे यार किसने मारा? कौन मार रहा है? ये कोई हैक करके मार रहा है हम लोगों को। तो पता नहीं वाले मैप में मस्त क्यों घूमता हूँ। पाटे से लगा, बिल्कुल लगते बचा, लगते बिल्कुल पीछे लग गया हमारे। बगू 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 बगू। हाँ यार ये लोग मारते हैं गंदे बच्चे। मारो मारो, एक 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 पाटे से वो बच गया। पाटे नहीं, लग जा अरे यार चलो अब सीरियस खेलेंगे हम लोग। चलो उसके पास भी स्नाइपर है, उससे तो बढ़िया ही लग रही है। ओके गाइस यहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं। यहाँ पर एक बार देखते हैं, यहाँ पर छुप के बैठते हैं, एक बार देखेंगे कि कौन कौन आता है यहाँ पर। मर जा बे तू, मर जा। ओके गाइस यहीं पर ही रहेंगे हम लोग। वाओ किसने फेंका है? ओए हल्क के बच्चे, रुक गई इसकी जैसे। हल्क के बच्चे क्या भाई? ये हैक है, हैक कर रहा है, ये हैक कर रहा है, हैक कर रहा है। Why is it hack? 3 score 10। तो वो पूरा नहीं मारोगे? अब कोई ना कोई तो बम फेंकेगा यहाँ पर। उसी मर गए हम लोग। जा बम, मेरा बम। यस कुछ तो नहीं हुआ बट हुआ। मेरी तरफ से भी रख। ओए मरा, मैंने मारा खामा खाएंगे उसको बेचारे को। यहाँ पर एक और अनदर बम। बम डिगी डिगी बम बम, ये बम डिगी डिगी बम बम, ये कोई बैठो बैठो। अरे अरे कितने बम आ गए कितने बम आ गए भाई, मारो। मेरा किल
चोरी किसने करा भाई? कौन है मेरे दोस्त को मारने वाला? भाई चुप जा। कोई बम फेंकेगा। वहीं पर ही बम फेंक दो। शिट शिट। मैं तो हार के भी जीत गया, मतलब जीत के भी हार गया, या फिर आप कुछ भी कह सकते हो। सो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अब अगले एपिसोड में। तब तक के लिए गुड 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 बाय।